Hello guys and welcome to CPLC Education. We are solving the CAT previous year question paper series, and in this session we will be solving few verbal ability questions. There is a sentence that is missing in the paragraph. Look at the paragraph and decide which blank the following sentence would fit in, which means the missing sentence. So pehle hum sentence padhenge. Having made citizens more and less knowledgeable than their predecessors, the internet has proved to be both a blessing and curse. तो internet के बारे में यहाँ पे बोला गया है कि वो blessing and curse है. As I have already discussed in my previous video, आप जब भी missing sentence को fit करने की कोशिश करते हैं ना, तो always remember आपके missing sentence की जो link है वो previous question से भी बननी चाहिए एंड वो सबसीक्वेंट सेंटेंस से भी बननी चाहिए. तो ये दोनों ही लिंक एस्टैब्लिश करना बहुत ज़रूरी है. अनदर ट्रिक हियर इज़ टू सी कि जो दो सेंटेंसेस है, अगर वो दो सेंटेंसेस ईजीली ब्लेंड हो जाते हैं तो उनके बीच में कोई भी सेंटेंस घुसाने की कोई ज़रूरत नहीं है. विच मीन्स अगर दोनों सेंटेंसेस लीनियरली अच्छे से एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं, देन दे डू नॉट नीड एनी मिसिंग सेंटेंस. I hope you have understood what approach we have to follow. Now let us look at the passage. Never before has a population nearly all of whom has enjoyed at least a secondary school education been exposed to so much information, whether in newspaper and magazines or through YouTube, Google and Facebook. Yet it is not clear that people today are more knowledgeable than their barely literate predecessors. Abhi, let's see agar hum hamara sentence yahan pe fit kar sakte hain. Having made citizens more and less knowledgeable than their predecessors, the internet has proved to be both blessing and a cure. Yet it is not clear that people today are more knowledgeable than their barely literate predecessors. अगर clear नहीं है तो मैं उसके पहले के sentence में ऐसा कैसे बोलूँगी कि it has proved a blessing and a curse, more and less knowledgeable बनाया है. अगर मैं यहाँ पर ये बोलती तो उसके बाद मैं not clear नहीं बोलती. Also, if you see, ये दोनों sentences बहुत ही easily linked है. Whether in newspaper and magazines or through YouTube, Google and Facebook, they have been exposed to a lot of information. फिर भी it is not clear कि are they more literate than their predecessors or barely literate. So, यहाँ पे easy contact है and ये sentence fit नहीं होता. Elimination method helps the best in verbal ability. Moving ahead. Contemporary advances in technology offered more serious and inquisitive students access to reams of knowledge previously unimaginable and unavailable. Having made citizens more or less knowledgeable than their predecessors, the internet has proved to be a blessing and cure. But such readily available knowledge bilkul hi link nahi hai. Kuch bhi link nahi baith rahi hai, to second mein to aapko missing sentence fit nahi kar sakte. देखते हैं विदाउट द मिसिंग सेंटेंस कैसा लगता है पैसेज. मोर सीरियस इंक्विजिटिव स्टूडेंट्स एक्सेस टू रीम्स ऑफ नॉलेज प्रीवियसली अनइमेजिनेबल एंड अनअवेलेबल बट सच रेडिली अवेलेबल नॉलेज. देखिए यहाँ पे दिया है कि ईजी एक्सेस है, उसी के बारे में नेक्स्ट लाइन में बात की गई है कि सच रेडिली अवेलेबल नॉलेज लीड्स मैनी मोर स्टूडेंट्स अवे फ्रॉम स्टूडेंट्स. सो अगेन यहाँ पे भी लिंक है एंड वी डू नॉट नीड टू इंसर्ट एनीथिंग देयर. आगे बढ़ते हैं. The reading of actual test and towards an inability to write effectively and grammar. So, readily knowledge से क्या होता है? Students are taken away from serious study, reading of actual test and towards an inability to write effective grammar. तो हमने यहाँ पे easy available information के positives बता दिए और अब हम उसके negatives बता रहे हैं. फिर कैन दिस बी अ कंक्लूजन. देखो आपको नहीं लगता जब भी हम किसी चीज़ के पॉजिटिव्स एंड नेगेटिव्स कंपेयर करते हैं, हम यूजुअली उसके बाद ही बोलते हैं कि यू नो इट्स अ ग्रेट बून एंड अ ग्रेट कर्स एक्सेट्रा. सो ये जो बून एंड कर्स की बात है, ये हमेशा हमारा कंक्लूजन रहता है मोस्टली, एंड यहाँ पे ये कंक्लूजन परफेक्ट लगता है. सो लेट अस सी कि थर्ड में ये कंक्लूजन जाएगा क्या, क्योंकि हमने अभी तक पॉजिटिव्स एंड नेगेटिव्स की बात तो कर ली है. Having made citizens more and less knowledgeable than their predecessors, the internet has proved to be both a blessing and a cure.
It has let people choose sources that reinforce their opinions rather than encouraging them to question their inherited beliefs. Now, what has let people choose sources that reinforce their opinions rather than encourage them to question inherited belief? Again, the internet. Now, ये आपके साथ बहुत बार एग्जाम में होगा कि आप दो ऑप्शंस में कंफ्यूज हो जाओगे, क्योंकि देखिए यहाँ पे ऑप्शन 3 भी सही लगता है, ऑप्शन 4 भी सही लगता है. आफ्टर टॉकिंग अबाउट द पॉजिटिव्स एंड नेगेटिव्स, मैं उसको ब्लेसिंग एंड क्योर भी बोल सकती हूँ. एंड फिर मैं बोल सकती हूँ कि यू नो देयर ओपिनियंस रादर देन एनकरेजिंग देम टू क्वेश्चन देयर इनहेरिटेड बिलीफ, या फिर पूरा ख़त्म होने के बाद भी मैं ये कंक्लूजन रख सकती हूँ. नाउ वेयर विल द कंक्लूजन फिट इन मोर, ये आपको बताएगा थर्ड एंड फोर्थ सेंटेंस के बीच में आने वाली लाइन. इट हैज़ लेट पीपल चूज सोर्सेस दैट रीइन्फोर्स देयर ओपिनियन रादर देन एनकरेजिंग देम टू क्वेश्चन इनहेरिटेड बिलीफ. अभी डज दिस लाइन सिंक विद वॉट वॉज गिवन बिफोर? लोग आजकल जो है वो सीरियस स्टडी नहीं कर रहे हैं, एक्चुअल टेस्ट नहीं पढ़ रहे हैं, एंड इसके वजह से वो लोग इफ़ेक्टिवली ग्रामर वगैरह नहीं लिख पा रहे हैं. ऑल्सो लेट पीपल चूज सोर्सेज दैट रीइन्फोर्स देयर ओपिनियन, उनको जो लगता है वही ओपिनियन रीइन्फोर्स करते हैं, रादर देन एनकरेजिंग देम टू क्वेश्चन इनहेरिटेड बिलीफ. ये इसके साथ ब्लेंड हो रहा है. हमने कुछ उसके नेगेटिव्स बता दिए, और ये भी हम नेगेटिव नहीं बता रहे हैं लेकिन हम इफ़ेक्टिव बता रहे हैं. तो हम यहाँ पे दो इफ़ेक्ट्स को कंबाइन कर सकते हैं. इन दो इफ़ेक्ट्स के बीच में कंक्लूजन डालने का कोई मतलब नहीं हो जाता. पैसेज का जो पूरा स्ट्रक्चर है, एवरी पैसेज फॉलोज़ अ स्ट्रक्चर, वो ख़राब हो जाएगा अगर मैंने थर्ड जगह पे ये सेंटेंस इनपुट किया. लेकिन अगर मैं इस सेंटेंस को फोर्थ जगह पे इनपुट कर रही हूँ, विच मीन्स कि एक इफ़ेक्ट बता दिया नेगेटिव, फिर एक और इफ़ेक्ट बता दिया, एंड फिर बोला कि यू नो हैविंग मेड सिटीजन्स मोर एंड लेस नॉलेजेबल देन देयर प्रेडिसेसर्स, द इंटरनेट हैज़ प्रूव टू बी बोथ ब्लेसिंग एंड क्योर. दिस इज़ अ परफेक्ट कंक्लूजन, हैंस हमारा ऑप्शन यहाँ पे होगा 4. सो आई होप गाइज आपको समझ में आया है आपका यहाँ पे अप्रोच क्या होगा. इन आर वीडियोज़ हम आपको सिर्फ आंसर नहीं बता रहे, रादर वी आर फोकसिंग कि आपका स्टेप बाय स्टेप अप्रोच क्या होना चाहिए. ऑल्दो यहाँ पे हम बहुत ज़्यादा समय लेके आपको बता रहे हैं, बिकॉज इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आपको माइन्यूट स्टेप बाय स्टेप अप्रोच समझ में आए कि आपको कैसे एक एक वर्ड के साथ, एक एक लाइन के साथ डील करना है. वंस यू अंडरस्टैंड हाउ टू डू दिस, आपके लिए एग्जाम में ये काफ़ी ईजी हो जाएगा. दिस विल बी अ वेरी स्मूथ प्रोसेस फॉर यू. सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड गाइज दिस एंटायर वीडियो, एंड आई होप इट हैज़ बीन हेल्पफुल टू यू. Also guys, we have launched batches for MBA exams like CAT, ZAT, NMAT, CMAT, MHCET, NPAT, SNAP and TISNET. We provide classroom coaching at Borivali and Andheri. For a free demo, you can call us on 970-201-8777. Also make sure you subscribe our channel for more such interesting content so that we help you in your exam preparations. To visit our centers, you can contact us on these numbers. We have our centers at Borivali and Andheri. Also make sure you follow us on Facebook, Twitter, Instagram and YouTube. And that is all from our side guys. We'll see you in the next session.